आज बनैबा फुलकोबी चिली कारण शीत दिन बजार प्रबल मात्रा में फुलकोबी मिलूँ तो फुलकोबी को छोट छोट काटी नहीं भल भाव में हलदी पानी धोई नहीं हलदी पानी तार पोक बाहर जाती कहती भल भाव में छाणी नहीं एवं गोटे जगार नहीं मुझे 2 चामच कॉर्नफ्लोर 2 चामच मैदा 1 चामच हलदी 1 चामच लंका आ 1 चामच टमाटो सॉस 1 चामच चिली सॉस आउ टिके विनेगार दी भल भाव में गोल नहीं मुझे स्वाद मुताबक लुण तापर अल्प अल्प पानी दे गोटे स्लरी पेस्ट तार बनवा जमी बसी पतला हेनी बेसी बहलिया भी हेनी कोबी जमी भल भाव में कोट हो जाए से भाया गोल ना कोबी को भल भाव में गोलेवा तादे कि समय रखीदेला गरम गरम तेल छाणी पकेबा गोल्डन ब्राउन है पर्यंत धीरे धीरे छाणीबा बेसी मीडियम आंच तेल छाणीबा बेसी तेल ठंडा ना बेसी गरम ना छाणीदेला गोटे टिश्यू को काढ़ी ना जमी एक्सट्रा तेल तक तार सक हो कौन करना गोटे कैप्सिकम को नहीं ना छोट छोट क्यूब हिसाब से काटी ना गोटे कैप्सिकम नहीं ये 2टा प्याज नहीं ने आप से भाया तो जो साइज कैप्सिकम काटते से साइज क्यूब हिसाब से आम प्याज को छोट छोट काटी ना प्याज गोटा गोटा छड़ेदेले रेडी होमर प्याज कटा ए गोटे जगह नहीं 1 चामच ग्रीन चिली सॉस 2 चामच टमाटो सॉस 2 चामच सोया सॉस आउ 1.5 चामच खड़े नहीं मुझे रेड चिली सॉस सॉस आम रेडी होगा गोटे कड़ाई नहीं ना तेल तेल आम नहीं ना जो अदा रसुण को छोट छोट काटिक रखी भल भाव में भाजी ना फास्ट आम रसुण पकेलु तापर पकेबा कैप्सिकम को टिके भजा होगा लास्ट पकेबा प्याज प्याज को अल्प समय भाजी जमी क्रंचनेसटा तार लुण देले आप दरकार पड़े देवे ना नदेले भी चलो सॉस लुण थो सॉस तक सब मिसेदेवा ए कोबी को दी पकईदेवा आप ग्रेवी ग्रेवी करेंगे ताहले टिके पानी रे 1 चामच कॉर्नफ्लोर नहीं गोड़े पकईदेवे ग्रेवी करवा ना तो ड्राई ड्राई करेंगे सॉस रेडी होगा किटा धला राशि आउ धनिया पत्र देके सर्व कर ग्रीन चिली लास्ट को आप राग खाऊे टी ग्रीन चिली देदेवे आमर रेडी होगा कोबी चिली आप खातु घरे बनातु बाय बाय।